इंडियन हिस्ट्री इम्पोर्टेंट टॉपिक्स फॉर सिविल सर्विसेज एग्जाम 2020। इंडियन हिस्ट्री इम्पोर्टेंट टॉपिक्स इन जनरल स्टडीज पेपर ऑफ यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन। हिस्ट्री इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट सेक्शंस ऑफ द प्रीलिम्स एज वेल एज मेंस एग्जाम। वन कैन इजीली एक्सपेक्ट 15-20 क्वेश्चंस फ्रॉम हिस्ट्री सिलेबस इन यूपीएससी प्रीलिम्स जनरल स्टडीज पेपर फर्स्ट। द डिसिप्लिन ऑफ हिस्ट्री इज ब्रॉडली डिवाइडेड इंटू एंशियंट, मेडाइवल, मॉडर्न हिस्ट्री। आर्ट एंड कल्चर इज ऑल्सो सब पार्ट ऑफ हिस्ट्री। IAS aspirants must need a single source material that is a complete guide for their preparation in the UPSC Civil Services Examination preliminary examination. This source is brought to them to aid them to achieve success in this very attempt. The material covers all trending, important and relevant facts and material required to be studied by aspirants in a single booklet. Important topics for the UPSC Civil Services Examination. This helps to ease their preparation and provides consolidated and complete UPSC notes at a single destination or at a single place. Indian history for UPSC prelims and mains exam 2020. It is a very important subject which covered only those topics which were in news trend in last 1 or 1.5 years. Or we have covered last 1 or 1.5 year topics which are in news, which were in news or in trend. Because UPSC asked every year those topics related to in news or in trending. Maybe current affair or related to the static portion of that trend. High chance to ask the questions from these topics in civil services preliminary and mains exam 2020. We have covered most of the topics of history. If NA remain, then we will cover those topics in the next video lecture. Okay. Let's start one by one topics. These are the important topics or trending topics which were in news in last 1 or 1.5 year, and it is very useful for the preliminary examination general studies paper. Okay. If you want to download the PDF, then the link is given in description. You can go through that and download the PDF of this these important topics. Okay, let's start. First, Swami Dayanand Saraswati. Swami Dayanand Saraswati, Swami Vivekananda, Swami Dayanand Saraswati, UPSC asked every year, direct or indirect questions. Swami Dayanand Saraswati, who was the Swami Dayanand Saraswati, the founder of the Arya Samaj, was one of the makers of modern India. With an indigenous orientation, he wanted to bring a new social, religious, economic and political order in India. Taking inspiration from Veda, he criticized evil practices like idolatry, caste system, untouchability, etc. as privileged in the then Indian society. Early life of Swami Dayanand Saraswati. Please go and read the early life of Swami Dayanand Saraswati, because he was known as Mool Shankar in childhood. Mool Shankar. Born in 1824 in a small town of Tankara belonging to Kathiawar of Gujarat in a conservative Brahmin family. Taking early education from his family, by subsequently emerged as a great Vedic scholar. He met Swami Vajranand at Mathura and became his disciple. After completing his education, he went on with the mission of spreading true Hindu religion
and culture all over the India. With this purpose, he established the Arya Samaj at Bombay on April 10, 1875. He established the Arya Samaj at Bombay on April 10, 1875. Please remember it. A number of 28 rules were framed, which were approved by the members present in the meeting as a writer of eminence. Dayanand wrote books like Satyarth Prakash. It is very important for exam that who wrote the Satyarth Prakash? Swami Dayanand Saraswati. Vedang Prakash, Ratnamala, Sankara Vidhi, etc. He travelled throughout the country to propagate his views and establish branches of Arya Samaj at different places. What were the principles of Arya Samaj? Acceptance of Vedas, opposition of idol worship, opposition of the theory of God incarnation and religious pilgrimages, etc. Faith in female education, opposition to child marriage, propagation of Hindi and Sanskrit language. These are the principles. He is also known as a religious reformer on the basis of Arya Samaj emphasized on the liberation of Hindu society. Dayanand claimed that only Vedas were the repositories of true knowledge and the only religion was the religion of the Vedas. The principles of economy, polity, social science, humanity can be found in Vedas. In 2018, UPSC asked the same question of the principles of the Swami Dayanand Saraswati. Okay, so what were the principles? Economic, social, political, humanity, social science also, and the Vedas he found. Go back to Vedas also belongs to the Swami Dayanand Saraswati. He is known as social reforms. So please read in detail, or the link is given in description. You can download the PDF there. Next. Sarvoday for polarized times. Sarvoday for polarized times. It is an axiom that a nation can forget its great leaders only at its own peril. Indeed, some leaders have a far-reaching influence on the nation in its onward march as they serve as a lighthouse. If there ever was one leader in modern India in whom the characteristic civilization ethos of India manifested as living truth, it was Mahatma Gandhi. In his 150th anniversary year, we ought to recall the words and actions of this great man, who will remain an everlasting source of inspiration for the world. So it is a time for 115th anniversary of Mahatma Gandhi. So you can go and read all about the Mahatma Gandhi, and we given in the detailed in PDF also, because if we talk about Bapu in single lecture, it is not possible. So please read about Mahatma Gandhi. You cannot skip that topic always. Next. Why Lal Bahadur Shastri matters today? Why Shastri ji? आप recently सुन रहे होंगे news में या फिर politically या फिर कहीं भी Lal Bahadur Shastri ji का नाम. So why it matters today? We pay homage to our heroes and great leaders on their birth anniversaries. It is also important. More often than not, such events pass in a ritualistic manner, but at times the nation must not only pay homage to its leaders, but also make the younger generation aware of their stellar contribution to the good of the country. Lal Bahadur Shastri, who is remembered every year along. One such statesman is Lal Bahadur Shastri, who is remembered every year along with the father of nation, Mahatma Gandhi. On October 2, like millions of Indians, Shastri drew inspiration from the Mahatma and plugged into the freedom struggle when he was in his teens. More than 60 years ago, Shastri showed what probity and integrity in public life are all about. Okay,
following a train accident at Ariyalur in Tamil Nadu, in which more than 140 people were killed, he resigned as railway minister. आज हमारे इंडिया में अगर 140 क्या 1400 भी अगर किल्ड हो जाए कोई ट्रेन एक्सीडेंट में, तो कोई रेल मिनिस्टर रिजाइन करने वाले नहीं है. दैट वाज द डिफरेंस बिटवीन द टुडे सिनेरियो एंड द दैट टाइम्स ऑफ द सिनेरियो. लाउडिंग हिम फॉर हिज इंटीग्रिटी, द देन प्राइम मिनिस्टर श्री जवाहरलाल नेहरू सेड दैट ही वाज एक्सेप्टिंग हिज रेजिग्नेशन बिकॉज इट वुड सेट एन एग्जाम्पल इन कॉन्स्टिट्यूशनल प्रायोरिटी. Although Shastri was in no way responsible of it. लाल बहादुर शास्त्री जी के लिए जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने भी कहा था कि वो रेस्पॉन्सिबल नहीं है, लेकिन एक एग्जाम्पल सेट होगा इससे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रायोरिटीज के लिए. शास्त्री प्लेस्ड द कंट्रीज इंटरेस्ट अबव एवरीथिंग एल्स. ही डिस्प्लेड ए ब्रॉड आउटलुक एट ए वेरी यंग एज एंड ड्रॉप्ड हिज कास्ट बेस्ड सरनेम व्हेन ही वाज इन सेवंथ स्टैंडर्ड. जब वो सातवीं क्लास में थे, जब उन्होंने ये कास्ट वगैरह से अपना जो सरनेम था वो ड्रॉप कर दिया था. ओके, सो आपको शास्त्री जी के बारे में और पढ़ना चाहिए. जय जवान जय किसान. ड्यूरिंग इंडो पाकिस्तान वॉर इन 1965, शास्त्री गेव द इमोर्टल स्लोगन जय जवान जय किसान, विच कंटिन्यूज टू इंस्पायर एवरी इंडियन इवन टूडे ऑल्सो. During his prime ministerial tenure, which unfortunately was cut short by his untimely death, Shastri boosted the morale of the nation by leading India to victory over Pakistan in 1965. So, आप जाके डिटेल में या फिर जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वहाँ से PDF डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं. हमने कंप्लीट दे रखा है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या शास्त्री जी के बारे में जो जो इम्पोर्टेंट है. ठीक है, तो आप वहां से जाके पढ़ना मत भूलना. नेक्स्ट टॉपिक, 45th एनिवर्सरी ऑफ द चिपको मूवमेंट. एवरीवन नोज दैट व्हाट इज द चिपको मूवमेंट. गूगल कमेमोरेटेड द 45th एनिवर्सरी ऑफ द चिपको मूवमेंट, द नॉन वायलेंट एजिटेशन ऑफ 1970 एम्ड एट प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन ऑफ ट्री विथ ए डूडल. गूगल ने इसका एक डूडल बनाया था. व्हाट वाज द बैकग्राउंड ऑफ चिपको मूवमेंट. द अपराइजिंग अगेंस्ट द फीलिंग ऑफ ट्रीज एंड मेंटेनिंग द इकोलॉजिकल बैलेंस ओरिजिनेटेड इन उत्तर प्रदेश चमोली डिस्ट्रिक्ट. नाउ चमोली इज इन उत्तराखंड. दैट टाइम इन 1970s चमोली इज इन उत्तर प्रदेश एंड इन नो टाइम स्पेल्ड on to other states in northern India. The name of the movement Chipko comes from the word embrace, as the villagers hugged the trees and encircled them to prevent being hacked. However, not many people know that the original Chipko Andolan dates back to the 18th century and were started by Rajasthani Vishnoi community, jinko award bhi mila hua hai Amrita Devi ji ko. ओके, द एक्चुअली व्हाट वाज द इंसिडेंट. राजस्थान विष्णु कम्युनिटी, द इंसिडेंट हैज बीन एच्ड इन द एनल्स ऑफ हिस्ट्री फॉर द सेक्रीफाइस ऑफ ए ग्रुप ऑफ विलेजर्स हु लेड बाय ए लेडी नेम्ड अमृता देवी लेड डाउन देयर लाइव्स व्हाइल प्रोटेक्टिंग ट्रीज फ्रॉम बीइंग फेल्ड ऑन द ऑर्डर्स ऑफ द किंग ऑफ जोधपुर. आफ्टर दिस इंसिडेंट द किंग इन रॉयल डिक्री बैंड कटिंग ऑफ ट्री इन ऑल विश्नोई विलेजेस. दैट वॉज द अर्लायर चिपको मूवमेंट. मॉडर्न चिपको मूवमेंट, द ट्रिगर फॉर द मॉडर्न चिपको मूवमेंट वॉज द ग्रोथ इन डेवलपमेंट दैट उत्तर प्रदेश विटनेस्ड फॉलोइंग द 1963 चाइना बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट. द नीड फॉर द इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अट्रैक्टेड मैनी फॉरेन लॉगिंग कंपनीज हु वर आइंग द स्टेट्स वास्ट फॉरेस्ट रिसोर्सेज. ओके, इट वॉज दैट एनवायरमेंटलिस्ट एंड गांधीयन सोशल एक्टिविटी चंडी प्रसाद बस्ट वॉज द फाउंडर ऑफ द कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन धसोली ग्राम स्वराज संघ. ओके, समटाइम UPSC आस्क्ड दीज टाइप ऑफ क्वेश्चन, सो प्लीज रिमेंबर. लेट द फर्स्ट चिपको मूवमेंट नियर द विलेज ऑफ मंडल इन 1973. इट वॉज द फर्स्ट चिपको मूवमेंट.
The villagers who were denied access to piece of land due to government policy were enraged after learning that it was given to a sporting goods manufacturer. Okay, next topic. ये है मई कर्णिका, द लेजेंडरी क्वीन ऑफ झांसी. इस पर अभी एक मूवी भी आई थी, आपने देखा होगा, कंगना रनौत की. ओके, मई कर्णिका और मनुबाई, इनको मनुबाई भी नाम था, मैडन नेम इज द मैडन नेम ऑफ रानी लक्ष्मीबाई. ओके, सी वाज बॉर्न इन नवंबर 1828 एट वाराणसी टू ए फैमिली ऑफ महाराष्ट्रियन ब्राह्मण. जो मराठी ब्राह्मण है उस फैमिली में इनका जन्म हुआ था, रानी लक्ष्मीबाई का. ओके, राइज टू द पीक ऑफ इंडियन हिस्टोरिकल ग्लोरी हाउएवर बिगिंस ओनली आफ्टर सी गेट्स मैरिड टू द महाराजा ऑफ झांसी, राजा गंगाधर राव नेवलकर एंड इज रीनेम्ड लक्ष्मीबाई. इन्होंने शादी के बाद इनका नाम लक्ष्मीबाई हुआ था. द लेजेंडरी स्टेटस अटैच टू लक्ष्मीबाई रिवॉल्व अराउंड द 1857 रिवोल्ट इन विच She is known to have played a very active role, popularly considered to be a turning point in the long history of British rule in India. The 1857 revolt is perhaps one of the most written about movements of modern Indian history, जिसको हम War of Independence भी बोलते हैं. Lakshmibai's role in this context emerges pivotal both because she was a native who actively coordinated efforts to defeat the Britishers and more so because she was a woman whose heroism was as usual peppered with elements of female honor. अब इनका नाम आया है लक्ष्मीबाई का, तो आपको 1857 का जो रिवोल्ट है उसको भी पढ़ना चाहिए. उसमें इनका क्या कंट्रीब्यूशन था. डिकेड प्रेसिडिंग्स द 1857 रिवोल्ट द ब्रिटिश हैड एनेक्स्ड डे नंबर ऑफ प्रिंसली स्टेट्स एज पार्ट ऑफ द पॉलिसी ऑफ लैप्स. डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स आपने सुना होगा. एज पर द पॉलिसी द ब्रिटिश कुड टेक कंट्रोल ओवर दोज स्टेट्स इन विच द रूलर डाइड विदाउट ए नेचुरल हेड. जहाँ पे कोई रूलर था वो मर गया बिना उसके पीछे कोई और दूसरा उसका हेयर जो है छोड़े बिना, तो उसको ब्रिटिशर्स अपने कब्जे में ले लेते थे. झांसी वाज वन सच केस इन विच द महाराजा हैज डाइड एंड रानी लक्ष्मीबाई वाज लेफ्ट विद हर अडॉप्टेड सन दामोदर राव वो कुड नॉट बी एनथ्रोन्ड ऑन अकाउंट ऑफ द ब्रिटिश पॉलिसी. द एनेक्सेशन ऑफ दीज स्टेट्स बाय द ब्रिटिश वाज वाइडली रिजेंटेड बाय द इंडियन रूलर एज इज evident from the memories of Lakshmibai. The Rani Lakshmibai involvement in the 1857 revolt needs to be located in context of the annexation of the Jhansi. Whether it was a case of nationalist uprising or that of a ruler protecting her territory has been debated by historians for years and years. Also debate is the extent and nature of her role in massacre of Englishmen. What is certain up is the fact that from late March to June 1858, she was fiercely involved in battle in the fort of Jhansi, Kalpi and Gwalior, where she died fighting. Okay, तो आपको झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के बारे में डिटेल में पढ़ना चाहिए. अगर आपके पास आप टाइम नहीं है तो लिंक दे रखा है पीडीएफ में, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिए और पढ़ाई कीजिए. नेक्स्ट टॉपिक इज अटिंगल रिवोल्ट ऑफ 1721. ओके, अटिंगल रिवोल्ट, ये जितने भी आपको पढ़ाए जा रहे हैं दीज आर द इम्पोर्टेंट ट्रेंडिंग टॉपिक्स फॉर यूपीएससी प्रीलिम्स एंड मेंस एग्जाम 2020. व्हाट इज अटिंगल रिवोल्ट ऑफ 1721 is section of historians in Kerala disputed the centers move to announce Odisha's 1870 Pika rebellion as the first war of independence. A section of historians in Kerala disputed the centers move to announce Odisha's 1817 Pika rebellion as the first war of independence. Saying various uprisings against foreign powers and occurred in the southern state much before it. But never got due recognition. They said the coastal state had witnessed a number of minor
and major struggles against foreign power even before the 1857 सिपोही mutiny. ये कह रहे हैं कि हमने किया था सबसे पहले, ये जो उड़ीसा का पाइका रिबेलियन है उससे पहले भी केरला वाले कहते हैं कि फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस तो हमने किया था और उसके हमारे पास काफ़ी एविडेंस भी हैं, मेजर और माइनर. और जो 1857 का रिवोल्ट है, सिपोही म्यूटिनी जिसको बोलते हैं, उससे पहले भी हमने किया था फॉरेन रूलर्स के अगेंस्ट. ये फ्यू अमंग द हिस्टोरियंस वांटेड द टैग ऑफ फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस फॉर अटिंगल रिवोल्ट. अटिंगल रिवोल्ट इज एसोसिएटेड विद केरला, यह आपको पता होना चाहिए, यूपीएससी पूछेगा आपसे. इट इज एन एजिटेशन बाय लोकल्स इन द देन प्रिंसली स्टेट्स ऑफ वायनाड अगेंस्ट द इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी इन 1721 ओवर द लेटर्स एरोगेंट अप्रोच एंड एन अनजस्ट मेजर्स दैट दे ट्राइड टू इम्प्लीमेंट द लैंड. एज मैनी एज 133 इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोल्जर्स वर किल्ड during the revolt, which according to state historians was the first organized uprising against the foreign powers in the country. The struggles led by legendary king of Malabar, Kerala Varma, Pajasi Raja, who locked horns with the British during the period 1795 to 1805, the strike by Nair Brigade in Travancore in 1804, and the agitation led by Travancore Diwan, जिनको उस टाइम वहाँ उनके प्राइम मिनिस्टर बोलते थे, वेलुथंपी देलवाई इन 1809 वर सम ऑफ द अपराइजिंग अगेंस्ट फॉरेन पावर्स विटनेस्ड बाय द स्टेट. तो आप इसके बारे में, अटिंगल रिवोल्ट के बारे में और पढ़ना जाके. कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं पाइकाज द पीजेंट मिलिटिया अंडर द गजापति रूलर्स ऑफ ओडिशा who rendered military services to the king during the times of war had rebelled against the British rule under the leadership of Baksi Jagandhu Bidyadhara as early as 1817. तो ये था अटिंगल रिवोल्ट केरला का. अब जब केरला वाले कह रहे हैं कि अटिंगल को पहला वार ऑफ इंडिपेंडेंस है, तो और इन ये कह रहे हैं कि पाइका नहीं है जो उड़ीसा में हुआ था, तो हमको पाइका जो रिवोल्ट है उसके बारे में पता होना चाहिए. ओके, सो ये पाइकाज क्या है इसके बारे में भी हमको पता होना चाहिए. ये हो गया टिंगल. अब हम पढ़ते हैं पाइकाज ऑफ उड़ीसा. अटिंगल हो गया है, किधर चला गया भाई, तो हम इसका पढ़ते हैं पाइकाज का. सो नेक्स्ट इज पाइकाज ऑफ उड़ीसा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ. पाइका जो उड़ीसा क्या है, हम स्वामी दयानंद सरस्वती जी के बारे में पढ़ेंगे. पहले पाइका जो उड़ीसा का मैं बता देता हूँ कि पाइका जो उड़ीसा क्या है कि 19th सेंचुरी ऑन आइदर साइड ऑफ द ग्रेट रिवोल्ट ऑफ 1857 इंडियाज वास्ट रूलर एरियाज वर अलाइव विथ डिसकंटेंट देयर पीरियोडिकली मैनिफेस्टेड इटसेल्फ इन रेजिस्टेंस अगेन old iniquity and new hardships. Okay, this is the reason why several recent descriptions of the Paika rebellion in Odisha's Khurda in 1817 have referred to it as the original first war of Indian independence. तो आपको मिल जाएगी डिटेल, इसमें लिंक दे रखा है, वहाँ जाके आप पढ़ना इसको. स्वामी दयानंद सरस्वती यूपीएससी में भी पूछते हैं कई बार पाइकाज के बारे में, ये पाइका रिवोल्ट है, ये इस तरह के रिवोल्ट यूपीएससी पूछता है, तो आप थोड़ा सा जाके और इसको अच्छे से डिटेल में पढ़ना. स्वामी दयानंद सरस्वती का कर चुके हैं पाइकाज ऑफ उड़ीसा हो गया. एज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, व्हाट इज द एज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट,
It is the time era between 1000 to 1200 AD. The Samanid Empire ruler by people of Iranian descent in areas of Khorasan and part of Iran had many Turkish slaves who acted as governors. One such Turkish slave who rose to the position of a Samanid governor was Alaptjin. Okay, ये Alaptjin का नाम आप ध्यान में रखना. ये age of conflict है और ये अभी काफ़ी चल रहा है अरब कंट्रीज में. तो ईरान में तो कन्फ्लिक्ट रहता है, इसलिए ये टॉपिक्स चर्चा में हैं. मैं आपको बता देता हूँ, Alaptjin also come into conflict with the Hindu Shahi ruler who ruled in area of Afghanistan to Punjab with their capital at Wali Hind. Okay, ये है जो in course of time established an independent kingdom with its capital as Ghazni. तो ये Alaptjin का टाइम था. नेक्स्ट है जो एज ऑफ कन्फ्लिक्ट है उसमें महमूद है. महमूद वाज द सन ऑफ Alaptjin. ही ऑर्गेनाइज्ड शॉर्ट डिफेंस अगेंस्ट द सेंट्रल एशियन तुर्किश ट्राइबल. और Alaptjin के बाद महमूद रहा है. महमूद के बाद मसूद है. ये सब है जो एज ऑफ कन्फ्लिक्ट है. फिर राजपूत स्टेट्स आ जाते हैं. तोमर ऑफ दिल्ली, चौहान ऑफ अजमेर, परमार ऑफ मालवा, चंडेल ऑफ बुंदेलखंड, कन्नौज, जबलपुर, सेना जो बंगाल, ये सब एज ऑफ कन्फ्लिक्ट में हैं. ठीक है, तो आप इनको पढ़ना एक बार, एज ऑफ कन्फ्लिक्ट को है जो. नेक्स्ट इज अलीपुर बॉम्ब कॉन्स्पायरेसी केस. What was the Alipur bomb conspiracy case? It was in 1908. It is also called Murari Pukur conspiracy or Maniktola bomb conspiracy. तो Murari Pukur और Maniktola bomb conspiracy case के नाम से भी इनको कहा जाता है. Douglas Kingsford was an unpopular British chief magistrate. Was the target of the bomb throw at Muzaffarpur, Northern Bihar. Okay. Unfortunately, the carriage at which the bomb was targeted contained two English ladies and not Kingsford. जिसको मारना था उसके तो लगा नहीं और दो ladies के लग गया. Two women died in the attack. Revolutionaries who threw the bomb were Prafull Chaki and Khudiram Bose. Okay. चाकी कमिटेड सुसाइड वाइल बॉस देन ओनली 18 ईयर्स ऑफ एज वाज कोर्ट एंड सेंटेंस्ड टू डेथ बाय हैंगिंग. प्रफुल्ल चाकी ने सुसाइड कर लिया और जो खुदीराम बोस थे 18 साल के थे उनको फांसी की सजा दे दी गई. द अदर पीपल हु वर ट्राइड इन द केस वर अरविंदो घोष एंड हिज ब्रदर बरीन घोष, कनीलाल दत्त, सत्येंद्र बोस एंड मोर देन 30 अदर्स ऑल्सो एसोसिएटेड विथ और ट्राइड इन अलीपुर बॉम्ब कॉन्स्पायरेसी केस. अरविंदो घोष वॉज एक्यूटेड ड्यू टू द लैक ऑफ एविडेंस एंड अदर्स सर्वड वेयरिंग लाइफ टर्म्स इन द प्रिजन. बाकी सबको उम्र कैद की सजा दे दी गई थी. ये 1908 की बात है. ये इसलिए बता रहा हूँ कि ये भी चर्चा में था अलीपुर मुजफ्फरपुर, इसलिए यूपीएससी पूछती है, चाहे किसी भी तरीके से चर्चा में रहा हो यूपीएससी क्वेश्चन पूछ ही लेता है आपसे. नेक्स्ट इज करजन एसेसिनेशन. ये है 1909. द इंडिया हाउस वाज एन ऑर्गेनाइजेशन इन लंदन इन्वॉल्व्ड इन द फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ इंडिया मेनली इंगेजिंग इंडियन स्टूडेंट्स इन द यूके एज इट्स पार्टिसिपेंट्स. ये यूनाइटेड किंगडम में लंदन में इंडियन हाउस करके एक ऑर्गेनाइजेशन था स्टूडेंट्स का. मेनली स्टूडेंट्स थे, इंडियन स्टूडेंट्स जो फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ इंडिया के लिए पार्टिसिपेट करते थे उसमें. पैटर्न्स ऑफ दिस देयर ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूडेड श्यामजी कृष्ण वर्मा एंड भीखाजी कामा. इंडिया हाउस बिकम द सेंटर ऑफ रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज फॉर इंडियन इंडिपेंडेंस आउटसाइड इंडिया. द ऑर्गेनाइजेशन वॉज लिक्विडेटेड आफ्टर द असैसिनेशन ऑफ एन आर्मी ऑफिसर करजन वैली by its member Madan Lal Dhingra in 1909.
सो द इंडिया हाउस कहाँ पे था? लंदन में था। यूपीएससी पहले भी पूछ चुका है, फिर पूछ सकता है। और इस श्याम जी कृष्ण वर्मा इसके साथ एसोसिएटेड थे, मदनलाल ढींगरा ने ये इनको जो ये जो करजन था आर्मी ऑफिसर इसकी डेथ में इन्वॉल्व थे। ये टॉपिक्स हैं, आप डिटेल में जाके पढ़ना इनको, पीडीएफ लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में। हावड़ा गैंग केस, व्हाट वाज द हावड़ा गैंग केस? इट वाज इन 1910, आल्सो नोन एज हावड़ा शिवपुर कॉन्स्पायरेसी केस। इन दिस केस 47 रिवोल्यूशनरीज एसोसिएटेड विथ अनुशीलन समिति वर अरेस्टेड एंड ट्राइड फॉर द मर्डर ऑफ इंस्पेक्टर शमसुल आलम। आलम वॉज इन्वेस्टिगेटिंग द रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज ऑफ अनुशीलन समिति एंड वॉज ट्राइंग टू लिंक एंड कंसोलिडेट द मर्डर्स एंड रॉबरीज इन टू ए सिंगल केस। द केस ब्रॉट टू द लाइट ऑफ द वर्क ऑफ रिवोल्यूशनरी जतेंद्र नाथ मुखर्जी। डिस्पाइट अटेम्प्ट द केस कुड नॉट बी एस्टेब्लिश द लिंक मेनली ड्यू टू द डिसेंट्रलाइज्ड नेचर ऑफ द समिति। Of all the accused, only Jatindranath Mukherjee and Narendranath Bhattacharyaji were sentenced to 1 year prison. ये इसमें क्या कर रहे थे भाई, जबरदस्ती लोगों को फंसा रहे थे ये जो भी थे कि कोई इंस्पेक्टर के मर्डर में, बाकी लिंक साबित हुआ नहीं तो इन फिर भी इनको 1 साल की सजा हो गई। आप डिटेल में जाके पढ़ लेना इसको, ओके? पर ध्यान रखना हावड़ा गैंग केस 1910 का एसोसिएटेड है अनुशीलन समिति से, तो आप थोड़ा अनुशीलन समिति के बारे में जाके पढ़ना। हु वाज द फाउंडर ऑफ अनुशीलन समिति, उनके व्हाट वाज द वर्क ऑफ अनुशीलन समिति, ये सब पढ़ना। दिल्ली लाहौर कॉन्स्पायरेसी केस, दिल्ली लाहौर कॉन्स्पायरेसी केस इज द नेक्स्ट टॉपिक, ओके? इट इज काकोरी केस, ठीक है? हाँ, काकोरी केस, नॉट दिल्ली का लाहौर, काकोरी केस। दिस वॉज द केस ऑफ ए ट्रेन रॉबरी, काकोरी 1925 की बात है ये, ट्रेन रॉबरी और दैट अकर्ड नियर काकोरी इन उत्तर प्रदेश। सारे काम उत्तर प्रदेश में उस टाइम भी होते थे, अभी भी होते हैं। द अटैक वॉज लेड बाय द यूथ ऑफ हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, लेटर नेम्ड हिंदुस्तान सोशलिस्टिक रिपब्लिकन एसोसिएशन, HRA जो उस टाइम नेम था, उन्होंने अटैक किया था। उसके जो यूथ ब्रिगेड थी उन्होंने बाद में उसका HSRA नाम कर दिया था, इंक्लूडिंग रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, चंद्रशेखर आज़ाद, राजेंद्र लाहिरी, ठाकुर रोशन सिंह एंड अदर्स आर एसोसिएटेड इन दिस काकोरी कॉन्स्पायरेसी 1925, ओके? सो काकोरी कॉन्स्पायरेसी में क्या था, कौन कौन एसोसिएटेड थे, UPSC ये पूछता है, आप थोड़ा इसको पढ़ना। व्हाट वाज मगध एम्पायर, मगध एम्पायर के बारे में पढ़ते हैं। और जब आप काकोरी पढ़ो तो लोहार, ये जो लाहौर बॉम्ब कॉन्स्पायरेसी केस है, ये सब थोड़ा और पढ़ लेना। दिल्ली कॉन्स्पायरेसी केस है, ये इस तरह के UPSC पूछता रहता है क्वेश्चन से जो, ठीक है? नेक्स्ट इज मगध एम्पायर। अब मगध एम्पायर एक्चुअली काफ़ी बड़ा है टॉपिक, तो आप इसको मैं थोड़ा बता देता हूँ, डिटेल में जाके और पढ़ना जरूर, क्योंकि UPSC इसमें से पूछता रहता है हमेशा क्वेश्चन मगध का, प्रीलिम्स और मेंस दोनों में ही पूछता है। हर्षवर्धन वाज बोर्न इन 590 AD टू किंग ऑफ थानेश्वर हरियाणा में, जो अभी उस टाइम इसका नाम था स्थानेश्वर, यहाँ पे जन्म हुआ था हर्षवर्धन का। ही बिलोंग टू द वर्धना डायनेस्टी, ही वॉज ए हिंदू, वो लेटर एम्ब्रेस्ड महायान बुद्धिज्म, ही वॉज मैरिड टू दुर्गावती, ही हैड ए डॉटर एंड 2 sons, हिज डॉटर मैरिड ए किंग ऑफ वल्लभी, वेयर इज हिज सन वॉज, आई एम टॉकिंग अबाउट मगध एम्पायर, वर किल्ड बाई हिज ओवन मिनिस्टर, राइज टू द थ्रोन आफ्टर प्रभाकर वर्धन, हु इज प्रभाकर वर्धन इज, हर्षवर्धन वॉज बोर्न इन 590 टू किंग प्रभाकर वर्धन के, यहाँ इनका जन्म हुआ था। तो जो प्रभाकर वर्धन थे वो डायड हो गए, और जो उनके एल्डर सन थे वो
throne ascended to the throne of Thanissa. Okay, this led the 16-year-old Harshvardhana to ascend the throne of Thanissa. इनकी डेथ के बाद ये बन गए थे हर्षवर्धन. ओके, इनका एम्पायर रहा है कन्नौज थानेसर एंड ही मूव आफ्टर थानेसर ही मूव टू कन्नौज एंड और ऑल्सो मूव इज कैपिटल टू कन्नौज. आफ्टर द फॉल ऑफ गुप्ताज नदर्न इंडिया वॉज डिवाइडेड इन टू मैनी स्मॉल किंगडम्स. हर्षा वॉज एबल टू यूनाइट मैनी ऑफ दैम अंडर हिज कमांड. ही हैड अंडर हिज कंट्रोल पंजाब एंड सेंट्रल इंडिया. ओके, ही ऑल्सो डिफीटेड द वल्लभी किंग इन गुजरात. तो आपको हर्षा के बारे में पढ़ना चाहिए. इनके साथ में क्या क्या आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड और रिलीजियस या फिर और वॉर पॉलिटिकल इकोनॉमिक एसोसिएशन हैं उनके बारे में पढ़ना चाहिए, तो मगध एम्पायर के बारे में आपको पता चल जाएगा. ठीक है, ये इसमें चंद्रगुप्त स्कंदगुप्त ये काफ़ी हैं, आप इसको डिटेल में पढ़ेंगे. इसमें से मेंस और प्रीलिम्स दोनों में ही क्वेश्चन आते हैं, तो आपको इसको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा. नेक्स्ट इज चिटगांव आर्मरी रेड. ये 1930 में हुआ था चिटगांव आर्मरी रेड, ऑल्सो नोन एज चिटगांव अपराइजिंग. दिस वॉज एन अटेम्प्ट बाई रिवोल्यूशनरीज टू रेड द पुलिस आर्मरी एंड ऑक्सिलरी फोर्सेज आर्मरी फ्रॉम चिटगांव. चिटगांव इज नाव इन बांग्लादेश. ओके, देर वर लेड बाई सूर्या सेन. अदर इन्वॉल्व वर गणेश घोष, लोकनाथ बल एंड कल्पना दत्ता, अंबिका चक्रवर्ती, सुबोध रॉय एटसेट्रा वर ऑल्सो इन्वॉल्व. द रेडर्स वर नॉट एबल टू लोकेट एनी आर्म्स बट वर एबल टू कट टेलीफोन्स एंड टेलीग्राफ वायर्स. ओके, उनके पास कोई हथियार तो नहीं थे पर इन्होंने टेलीफोन टेलीग्राफ एक कट कर दिए थे. आफ्टर द रेड अमृत ये सेन होस्टेड द इंडियन फ्लैग एट द पुलिस आर्मरी. मैनी ऑफ द रिवोल्यूशनरी इन्वॉल्व एस्केप्ड बट सम वर कॉट एंड ट्राइड. द गवर्नमेंट केम डाउन हेवीली ऑन द रिवोल्यूशनरीज. मैनी वर सेंटेंस टू इम्प्रिजनमेंट, डिपोर्टेड टू द अंडमान एंड सूर्य सेन वर सेंटेंस टू डेथ बाई हैंगिंग. सूर्य सेन वॉज ब्रूटली टॉर्चर्ड बाय द पुलिस बिफोर ही वॉज हैंग्ड. ओके, तो अंग्रेजों का उस टाइम का काम बेकार था, वो इंसान नहीं समझते थे हिंदुस्तानियों को, ज़्यादातर अंडमान निकोबार में डाल देते थे. लाहौर कॉन्स्पायरेसी केस 1931. रिवोल्यूशनरीज भगत सिंह एंड बटुकेश्वर दत्त शॉट टू ड्रॉ अटेंशन टू देयर रिवोल्यूशन बाय थ्रोइंग ए बॉम्ब अलॉन्ग विथ लीफलेट्स इन द असेंबली हाउस इन दिल्ली. दे डिड नॉट अटेम्प्ट टू एस्केप एंड वर अरेस्टेड एंड जेल्ड फॉर द एक्ट. Their intention was not to hurt anyone but to popularize their revolutionary activities and philosophy. Bhagat Singh was rearrested in connection with the murder of a British police officer, J.P. Saunders. This case was called the Lahore Conspiracy case. Saunders was killed mistakenly as the real target was another police officer, James Scott. वो James Scott को मानना चाहते थे पर Saunders by mistake वो target हो गई. He was responsible for the lathi charge That killed लाला लाजपत राय. जो लाला लाजपत राय लाठी चार्ज में उनकी डेथ हुई उसका रिवेंज लेना चाहते थे ये लोग पर जेम्स स्कॉट से, पर बाय मिस्टेकनली सॉन्ड्स वाज किल्ड. अदर इन्वॉल्व्ड इन दिस किलिंग वर सुखदेव राजगुरु एंड चंद्रशेखर आजाद. दे वर ऑल मेंबर्स ऑफ द हिंदुस्तान सोशलिस्टिक रिपब्लिकन एसोसिएशन. वाइल इन प्रिजन भगत सिंह राजगुरु एंड सुखदेव अलॉन्ग विथ अदर पोलिटिकल प्रिजनर्स went on a hunger strike to demand better conditions of prisoners in the jail. After the trial, all three were sentenced and executed by hanging in March 31. Chandrasekhar Azad was martyred the same year in February in a gun battle with the police in a park in Allahabad. Okay, so that's all about Lahore conspiracy case. Gupta Empire, हमने हर्षा एम्पायर पढ़ा, मगध एम्पायर पढ़ा, तो गुप्ता एम्पायर के अभी पढ़ लेते हैं. द गुप्ता एम्पायर ओरिजन, व्हाट वाज द ओरिजन ऑफ गुप्ता एम्पायर. द गुप्ता एम्पायर रोज टू प्रोमिनेंस इन 320 एडी एंड स्प्रेड टू लार्ज पार्ट्स ऑफ द नदर्न इंडिया, सेंट्रल एंड स्मॉल पार्ट्स ऑफ द सदर्न इंडिया. द फाउंडर ऑफ द गुप्ता डायनेस्टी इज श्रीगुप्त. द ओरिजिनल होमलैंड ऑफ द गुप्ताज इज नॉट नोन फॉर सर्टेन.
ये कहाँ से आए थे इनका अभी तक पता नहीं चला, बट दे माइट हैव ओरिजिनेटेड फ्रॉम बंगाल. सम स्कॉलर्स थिंक दे आर फ्रॉम प्रयाग इलाहाबाद इन यूपी, जो अभी प्रयागराज है. दे आर थॉट टू बी आइदर ब्राह्मण्स और वैश्याज. अर्ली किंग्स वाज फर्स्ट रूलर ऑफ गुप्ता एम्पायर वाज श्रीगुप्त. ही वाज सक्सीडेड बाय हिज सन घटोत्कच. बोथ श्रीगुप्त एंड घटोत्कच आर मेंशनड एज महाराजा इन इंस्क्रिप्शन, जो इंस्क्रिप्शन है वहाँ पे उसमें है. नेक्स्ट इज चंद्रगुप्त फर्स्ट. ही रूल्ड फ्रॉम 322-335 AD. ही वाज द सन ऑफ घटोत्कच. Acquired the strategically important Magadha kingdom on marriage to Lichhavi princess Kumara Devi. He extended his kingdom through conquest. His territory extended from the Ganga river to Prayag. He issued coin in the joint names of his queen and himself. UPSC पूछता है इस तरह के क्वेश्चन, आपको ध्यान होना चाहिए. इसने जो चंद्रगुप्त ने कॉइन इश्यू किए थे उसमें इसका खुद का और इनकी जो क्वीन थी, वाइफ थी, उसका नाम लिख कर इशू किए थे. ही अज्यूम्ड द टाइटल ऑफ महाराजा धीराज, ग्रेट किंग ऑफ किंग, राजाओं का भी राजा जिसको बोलते हैं, महाराजा धीराज का टाइटल अज्यूम किया था. ही वाज सक्सेसफुल इन बिल्डिंग ए स्मॉल प्रिंसिपलिटी इन टू ए ग्रेट किंगडम. ही इज कंसिडर्ड द फर्स्ट ग्रेट किंग ऑफ द गुप्ता एम्पायर. इनको गुप्ता एम्पायर में काफ़ी बड़ा किंग माना जाता है. नेक्स्ट वॉज द समुद्रगुप्त. ही वॉज द सन ऑफ चंद्रगुप्त फर्स्ट एंड कुमार देवी. ही वॉज ए मिलिट्री जीनियस एंड वॉज सक्सेसफुल इन एडिंग मैनी टेरिटरीज इन टू द गुप्ता एम्पायर. ओके, तो आप इनके बारे में जरूर पढ़ना. समुद्रगुप्त के बारे में, ही वॉज ऑल्सो कॉल्ड इंडियन नेपोलियन बाई आर्ट हिस्टोरियन विंसेंट स्मिथ. ओके, जो विंसेंट स्मिथ है उन्होंने इनको इंडियन नेपोलियन का नाम दिया है. ही ऑल्सो परफॉर्म्ड अश्वमेघ सेक्रीफाइजेज, हैंस वन ऑफ हिज कॉइन्स रेफर टू हिम एज द रिस्टोरर ऑफ अश्वमेधा. जो अश्वमेघ यज्ञ किया था राम, भगवान राम ने, उससे एसोसिएटेड है कुछ. ही वॉज ऑल्सो कॉल्ड कविराजा सिंस द कंपोज वर्जेस. नेक्स्ट वाज चंद्रगुप्त सेकंड, जिनको विक्रमादित्य भी बोलते हैं. तो आप गुप्ता एम्पायर के बारे में पढ़ना थोड़ा डिटेल में जाके, ठीक है. हिस्ट्री ऑफ पल्लवाज. द ओरिजिन ऑफ द पल्लवाज वाज श्राउडेड इन मिस्ट्री. देयर आर सेवरल थ्योरीज प्रोपाउंडेड बाय हिस्टोरियंस. सम हिस्टोरियंस से दे आर ए ब्रांच ऑफ पल्लवाज ऑफ द पार्थियंस वो मूव टू द साउथ. सम से दे आर एन इंडिजियस डायनेस्टी दैट अरोज विद इन द सदर्न रीजन एंड वर ए मिक्स ऑफ वेरियस ट्राइब्स. सम एक्सपर्ट बिलीव देम टू बी ए नागा ओरिजन हु फर्स्ट सेटल अराउंड द रीजन नियर मद्रास. अनदर थ्योरी सेज दैट दे आर डिसेंडेंट फ्रॉम ए चोला प्रिंस. तो इनके बारे में अलग अलग राय है. जो पल्लव है उनके बारे में, फर्स्ट पल्लव किंग रूल ड्यूरिंग द बिगिनिंग ऑफ 4th century AD. बाय द 7th century AD देयर वर 3 किंगडम इन सदर्न इंडिया वेइंग अप फॉर सुप्रीमेसी, नेमली द चालुक्याज ऑफ बादामी, पांड्याज ऑफ मदुरई एंड पल्लवाज ऑफ कांचीपुरम. आप इनके बारे में जाके जरूर पढ़ना. चालुक्याज ऑफ बादामी, पांड्याज ऑफ मदुरई एंड पल्लवाज ऑफ कांचीपुरम. UPSC prelims और mains दोनों में definitely क्वेश्चन इनके बारे में पूछे जाते हैं. तो आपको पढ़ना चाहिए इनके बारे में. जो इनकी कैपिटल भी जो पल्लव है उनकी कांचीपुरम थी, ठीक है. तो आप इनका पढ़ना जाके, आर्ट कल्चर से रिलेटेड जो भी है काफ़ी क्वेश्चन इनमें से आते हैं. काफ़ी रूलर्स रहे हैं इसमें भी. महेंद्र वर्मन भी पल्लवी थे. वो वाज सक्सीडेड सीमा विष्णु वाज हिज फादर एंड महेंद्र वर्मन वाज ए जैन हु कन्वर्टेड टू सेविज्म. महेंद्र वर्मन डाइड इन बैटल विद द चालुक्याज. ही वाज एन एबल एंड एफिशिएंट रूलर आल्सो. सो आपको नरसिम्हा वर्मन है, महेंद्र वर्मन है, इनके बारे में जाके डिटेल में पढ़ना या फिर नीचे दे रखी है PDF आप पढ़ना.
ओके, मगध एम्पायर का हमने पढ़ लिया, जो फोर महाजनपद से मगध, कोसला, अवंती, वत्सा फॉर सुप्रीमेसी फ्रॉम द 6th century to 4th century BC. फाइनली मगध इमर्ज्ड विक्टोरियस एंड वाज एबल टू गेन सोवरेनिटी. ठीक है, तो हरणक्य डायनेस्टी, बिंबिसारा, ये सब मगध एम्पायर में थे, जो अभी हमने पढ़ा, अजात शत्रु. ये मैं आपको टॉपिक बता रहा हूँ, आपको डिटेल में पढ़ने हैं ये टॉपिक, इम्पोर्टेंट क्या है. एडिक्ट्स ऑफ अशोका है, इसमें से भी कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं यूपीएससी में, तो हमको ये भी पता होना चाहिए. द ग्रेट एम्परर अशोका, द थर्ड मोनार्च ऑफ द मौर्यन डायनेस्टी, कन्वर्टेड टू बुद्धिज्म. कलिंग वार के बाद इन्होंने खुद को बुद्ध बना लिया था, बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो गए थे. आफ्टर विटनेसिंग द हॉरिफाइंग इफेक्ट ऑफ वार इन कलिंगा, ही बिकेम ए चैंपियन एंड पैटर्न ऑफ बुद्धिज्म एंड स्टार्ट टू स्प्रेड धम्म थ्रू आउट इज एम्पायर एंड बियॉन्ड. ही इरेक्टेड पिलर्स एंड एडिक्ट्स ऑल ओवर द सबकॉन्टिनेंट एंड इवन इन मॉडर्न डे अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान टू स्प्रेड द बुद्धाज वर्ड. जेम्स प्रिंस, इसके बारे में यूपीएससी ने लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा था जेम्स प्रिंस का. तो मान के चलिए अशोका का एक क्वेश्चन आता है ऐसा. ये ब्रिटिश एंटीक्यूरी एंड कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेटर वाज द फर्स्ट पर्सन टू डिसाइफर अशोकाज एडिक्ट्स. दीज इंस्क्रिप्शंस आर द फर्स्ट टेंजिबल एविडेंस ऑफ बुद्धिज्म. ओके, तो इनके 7 पिलर्स थे. द इंस्क्रिप्शंस कैन बी क्लासिफाइड इनटू 3 पिलर, मेजर रॉक, माइनर रॉक, ये कुछ थे 3 इनके कैटेगराइज. पिलर एडिक्ट्स थे जो 7 पिलर थे. ओके, दम है, और जो इनके प्रिंसिपल थे एक्चुअली प्रोटेक्टिंग द पीपल, दैट वाज द पिलर एडिक्ट्स. पिलर एडिक्ट्स क्या थे, जो इनके प्रिंसिपल्स थे अशोका के, दम हो गया, रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द राजुकास, अवॉइडिंग प्रैक्टिस ऑफ क्रुएल्टी, सिन, हार्नेस, लिस्ट ऑफ एनिमल्स एंड बर्ड्स दैट शुड नॉट बी किल्ड ऑन सर्टेन डेज, दम पॉलिसी ऑफ द स्टेट, फुलफिल धम्मा, टॉलरेंस फॉर ऑल सेक्ट. इनके जो रॉक एडिक्ट्स थे 14 रॉक्स मेजर थे. ओके, जिनमें कुछ थे प्रोहिबिट्स एनिमल स्लॉटर, जानवरों को मार के नहीं खाना है, नहीं मारना है, फेस्टिवल पे गैदरिंग नहीं करनी है, इंसान और जानवरों की कदर करनी है, केयर फॉर मैन एंड एनिमल्स, एंड ऑल्सो साउंड ऑफ धम्मा, राइटनेस ओवर साउंड ऑफ वॉर, talks about creating slaves right, tolerance for all religions, Ashoka's first visit to Bodh Gaya and Bodh Tree. ये मैं बता रहा हूँ आपको, जो भी इनके major rock edicts थे वो बता रहा हूँ मैं. ठीक है, elaborates on Dhamma, tolerance for all religion, ये कुछ 14 थे. minors थे जो minor rock edicts, 15 rocks थे across the country and in Afghanistan also. Ashoka uses his name only in 4 of these places, namely Maski, Brahmagiri, Gujra and Nettur. Ashoka uses his name only in 4 of the 15 minor rock edicts, and these are the Maski, Brahmagiri, both are in Karnataka, Gujra in MP and Nettur in Andhra Pradesh. Okay? Language, which language they used? Brahmi script they used. Magad language actually, it was Brahmi script. Magad is the dialects of Prakrit found in Magadha. Okay? तो आपको ये जाके डिटेल में पढ़ने चाहिए. Next is चापेकर ब्रदर्स हैं, आप पढ़ लेना इसके बारे में डिटेल में. हर्षवर्धन का मैंने आपको बता दिया था अभी, हर्षवर्धन, महेंद्र वर्मन, ये सब हो गए. जैनिज्म, वर्धमान महावीर. जैनिज्म इज ए वेरी एंशियंट रिलीजन, एज पर सम ट्रेडिशंस इट इज एन ओल्ड एज द वैदिक रिलीजन. कुछ कहते हैं कि वैदिक रिलीजन के जितना ओल्ड है. जैन ट्रेडिशन एज ए सक्सेशन ऑफ ग्रेट टीचर्स एज तीर्थंकर्स, देयर वर 24 तीर्थंकर्स, द लास्ट ऑफ विच वॉज वर्धमान महावीरा. द फर्स्ट तीर्थंकर इज बिलीव टू बी ऋषभनाथ और ऋषभदेव. द 23rd तीर्थंकर वॉज पार्श्वनाथ, हु वॉज बोर्न इन वाराणसी. ही मे हैव लिव्ड इन द 8th और 7th सेंचुरी बी सी. ऑल द तीर्थंकर्स वर क्षत्रियाज बाय बर्थ. ओके,
तो जैनिज्म का जब भी नाम आता है तो तीर्थंकर, ऋषभदेव, पार्श्वनाथ और वर्धमान महावीरा। अब वी टॉक अबाउट वर्धमान महावीर, कंसिडर द लास्ट तीर्थंकर। ही वॉज बोर्न इन कुंडग्राम नियर वैशाली। हिज पेरेंट्स वर क्षत्रियाज, फादर्स नेम वॉज सिद्धार्थ एंड मदर्स नेम त्रिशाला। और ही मैरिड टू द बिंबिसारा, मैरिड हिरण्यक किंग बिंबिसारा, द डॉटर ऑफ द हिरण्यक किंग बिंबिसारा। ही वॉज मैरिड टू एक्चुअली यशोदा एंड हैड ए डॉटर अनोज्या और प्रियदर्शना। एट द एज ऑफ 30 वर्धमान रिनाउंस्ड हिज होम एंड बिकम ए वॉन्डरिंग एसेटिक। ही ऑल्सो ऑब्जर्व्ड ए सेल्फ मॉर्टिफिकेशन। तो आपको इनके बारे में पढ़ना चाहिए, काफ़ी कुछ सीखने जैसा है और यूपीएससी तो आपको सिखाएगा ही, आप नहीं सीखोगे तो सो गो एंड रीड। राइट पथ, राइट नॉलेज, राइट कंडक्ट, अहिंसा, सत्य, ये सब ब्रह्मचारी ये हमारे जैनिज्म में आपको मिलेंगे। एक्चुअली आपको जो फोर काउंसिल है, जैन काउंसिल है, वो मिस नहीं करनी है। फर्स्ट काउंसिल पाटलिपुत्र में हुआ था और इट वाज प्रेसिडेड बाय स्थलाबाहु। सेकंड काउंसिल हेल्ड इन वल्लभाई इन गुजरात, प्रेसिडेड बाय देवर्दिगानी एंड देयर ऑल्सो 12 अंगाज वर कंपाइल्ड हियर। तो आपको ये कुछ है जो पढ़ने चाहिए यहाँ से जाके। नेक्स्ट इज एडमिनिस्ट्रेशन अंडर द दिल्ली सल्तनत। ओके, तो दिल्ली सल्तनत के अंडर में जो एडमिनिस्ट्रेशन रहा है वो काफ़ी लंबा है और आपको पढ़ना चाहिए। अलाउद्दीन खिलजी और इल्तुतमिश ये सब दिल्ली सल्तनत में ही आते हैं और यूपीएससी इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस पूछता है। और ये पीरियड रहा है 1206 एडी टू 1526 एडी, ऑलमोस्ट 320 इयर्स। इट इज़ नोन एज द दिल्ली सल्तनत। द एडमिनिस्ट्रेशन वाज बेस्ड ऑन इस्लामिक लॉ, जिसको सरिया बोलते हैं। ओके, आपको इसमें पढ़ना चाहिए। और इसमें जो है मिनिस्टर्स टू सुल्तान, वजीर, प्राइम मिनिस्टर को वजीर बोलते थे। अभी आप पाकिस्तान का कुछ पढ़ोगे या सुनोगे या कोई और मुस्लिम कंट्रीज का, तो उसमें बोलते हैं वजीर आजम, तो वो प्राइम मिनिस्टर को ही बोलते हैं वजीर आजम। दीवान रिसालत, फॉरेन अफेयर मिनिस्टर, सदर उस सौदार, मिनिस्टर ऑफ इस्लामिक लॉ, दीवान इंसा, कॉरस्पॉन्डेंस मिनिस्टर, दीवान अरीज, डिफेंस मिनिस्टर या उस टाइम वार मिनिस्टर बोला जाता था, मिनिस्टर ऑफ जस्टिस जो कानून मंत्री है, वजीउल कजर। तो काफ़ी था उस टाइम पे, मिनिस्ट्रियल भी था, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन था, प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन अलग था, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन अलग था, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन अलग था। और दिल्ली सल्तनत में व्हाट वाज द मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू, इट वाज द लैंड रेवेन्यू। ओके, सब गरीबों को लूट के खाओ, किसानों का था लैंड रेवेन्यू, वो ही मेन था। ज्यूडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन भी था, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन भी था और सुल्तान वाज द कमांडर ऑफ द आर्मी दैट टाइम। सोशल इकोनॉमिक कंडीशन क्या थे, टेक्सटाइल क्या था, आर्ट एंड आर्किटेक्चर क्या था उस टाइम पे। दिल्ली सल्तनत हैड ए ग्रेट टेस्ट ऑफ आर्किटेक्चर। एक्चुअली आर्किटेक्चर्स वर ए ब्लेंड ऑफ इंडियन एंड इस्लामिक आर्किटेक्चर्स, द दिल्ली और इम्पीरियल स्टाइल, प्रोविंशियल स्टाइल, हिंदू आर्किटेक्चरियल स्टाइल, डिफरेंट स्टाइल्स ड्यूरिंग दैट टाइम। मामुलक पीरियड की बात करें हम, मामुलक पीरियड की या स्लेव डायनेस्टी को जो मामुलक पीरियड बोला जाता है, कुतुब मीनार है, क्वातुल इस्लाम मॉस्क्यू है, टॉम्ब ऑफ नसरुद्दीन महमूद है, बलबन सीरी है, ये सब दिल्ली में है कुछ। तो ये उस टाइम के कुछ आर्किटेक्चर हैं। लिटरेचर की बात करें तो अलबरूनी, अमीर खुसरो, जियाउल बरूनी, ये उस टाइम के ग्रेट कुछ रहे हैं, स्कॉलर्स रहे हैं। अलबरूनी, अमीर खुसरो पार्शियन पोएट थे, ये तुर्की इम्पैक्ट था वहाँ उस टाइम पे। तो
थोड़ा सा जाकर आप पढ़ना इसको, एक्चुअली 320 ईयर्स का है तो यहाँ पॉसिबल नहीं है। नीचे पीडीएफ दे रखी है, डाउनलोड लिंक दे रखा है, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए जाके। भक्ति मूवमेंट्स की बात करें तो भक्ति मूवमेंट्स, रिलीजियस मूवमेंट्स काफ़ी रहे हैं हिस्ट्री में, बहुत सारे हैं भक्ति मूवमेंट्स भी हैं जो एक एक करके आप इनको ज़रूर पढ़ना। भक्ति मूवमेंट्स को भी यूपीएससी में पूछे जाते हैं एक्चुअली, भक्ति मूवमेंट्स के क्वेश्चन बहुत सारे। और ये भक्ति मूवमेंट्स है जो 8th टू 18th सेंचुरी तक रहे हैं बीसी, तो आप इनको पढ़ना। स्प्रेड ऑफ इस्लाम इन इंडिया डायरेक्टली रिजल्टेड इन द मेडिवल भक्ति मूवमेंट। एक्चुअली द भक्ति मूवमेंट इन मेडिवल इंडिया इज ऑफ डाइवर्स वे, द थिंकिंग ऑफ भक्ति रिफॉर्मर्स थिंकिंग लाइक दैट ऑफ कबीर, नाना, रामानंद वर शेप्ड बाय द प्रीचिंग ऑफ सूफी टीचर्स। सूफीज्म क्या था? लिबरल रिफॉर्म मूवमेंट विद इन इस्लाम था। ओके, शेख इस्माइल, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, बहुद्दीन जाकरिया, निजामुद्दीन औलिया, ये भक्ति मूवमेंट से एसोसिएटेड रहे हैं उस टाइम सूफीज्म से। और आइडिया ऑफ सूफीज्म क्या था? भक्ति मूवमेंट साउथ इंडिया में काफ़ी भक्ति मूवमेंट्स रहे हैं, दे ओरिजिनेटेड इन द 7th सेंचुरी इन तमिल साउथ इंडिया, नाउ पार्ट इज तमिलनाडु एंड केरला, एंड स्प्रेड नदर्न वार्ड, इट स्वेप्ट ओवर ईस्ट एंड नदर्न इंडिया इन 15th सेंचुरी ऑनवर्ड्स। ओके, अलवार्स और नैनवार्स का नाम सुना होगा आपने तमिलनाडु में, अलवार एंड नैनवार्स लेट सम ऑफ द अर्लीस्ट भक्ति मूवमेंट्स। अलवार्स कौन थे? दो जूअर इमर्ज्ड इन डिवोशन ऑफ विष्णु, और नैनार्स लीडर्स हु वर डिवोटीज ऑफ शिवा। यूपीएससी पूछता है, याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट इज एजुकेशन इन इंडिया ड्यूरिंग ब्रिटिश रूल। तो एजुकेशन का ब्रिटिश रूल के टाइम क्या था? एजुकेशन थोड़ा तो इम्प्रूव था। ओके, तो आप इनको जाके और अच्छे से पढ़ना एजुकेशन का क्या था उस टाइम पे, ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पे है जो, बिकॉज बिफोर द ब्रिटिश इंडिया हैड इट्स ओवन एजुकेशनल सिस्टम लाइक द गुरुकुल्स, मदरसाज, ईस्ट इंडिया कंपनी ड्यूरिंग देयर फर्स्ट 60 ईयर्स ऑफ रूल डिडंट केयर मच अबाउट द एजुकेशन ऑफ इंडिया, बट आफ्टर दैट दे केयर्ड इवन इन इंग्लैंड, यूनिवर्सल एजुकेशन कम अबाउट इन मच लार्जर स्टेट। सो डेवलपमेंट ऑफ मॉडर्न एजुकेशन जिसको हम बोलते हैं वो ब्रिटिश इंडिया के टाइम पे ही आया था। इस वॉरेन हेस्टिंग्स एस्टेब्लिश द कलकत्ता मदरसा इन 1781 फॉर द टीचिंग ऑफ मुस्लिम लॉ। इन 1791 संस्कृत कॉलेज वॉज स्टार्टेड इन बनारसी बाई जोनाथन डंकन फॉर द स्टडी ऑफ हिंदू फिलोसफी एंड लॉज। सो इन्होंने कलकत्ता में मदरसा 1781 में वॉरेन हेस्टिंग्स ने और जोनाथन डंकन ने 1791 में संस्कृत कॉलेज बनारस में हिंदू फिलोसफी के लिए, तो ब्रिटिशर्स ने किया था एजुकेशन को स्प्रेड करने के लिए। और आपको पता होगा द चार्टर एक्ट ऑफ 1813 वाज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स द एजुकेशन बीइंग मेड एन ऑब्जेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट। ओके, एंड दिस एक्ट 18 आई एम टॉकिंग अबाउट द चार्टर एक्ट ऑफ 1830 द एक्ट सैंक्शनड इज सम ऑफ आरएस 1 लाख टुवर्ड्स द एजुकेशन ऑफ इंडियंस इन द ब्रिटिश रूल इन इंडिया, एंड द 1813 The Charter Act also gave an impetus to the missionaries who were given official permission to come to India. Okay, तो डिटेल में जाके पढ़ लेना, लिंक दे रखा है नीचे। और इसी से रिलेटेड मैं आप अगर ध्यान में रखोगे तो मैग्ना कार्टा ऑफ इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया जिसको हम वुड्स डिस्पैच भी बोलते हैं, 1854 का वुड्स डिस्पैच, सर चार्ल्स वुड वॉज द प्रेजिडेंट ऑफ बोर्ड ऑफ कंट्रोल ऑफ द कंपनी इन 1854 when he sent a dispatch to the then governor general of india lord dalhousie, this is called the magna carta of english education in india. okay, iski kuch recommendations thi, like education system was to be set up in every province, native language, women should be emphasized, madrasa calcutta, madras calcutta aur bombay mein bhi university set up ki thi iske according, to aap thoda jaake padhna।
विजयनगर एम्पायर, बहामणी एम्पायर, ये कई एम्पायर ऐसे हैं जिनको आप स्किप नहीं कर सकते हो, इनको आपको पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये विजयनगर एम्पायर के बारे में यूपीएससी है जो कई बार क्वेश्चन पूछता है, आप थोड़ा सा इसको जाके और विजयनगर एम्पायर के बारे में एक बार डिटेल में पढ़ना। यूपीएससी इससे रिलेटेड रिवर्स है, ये सब पूछते रहता है, यूपीएससी में आते रहते हैं ये क्वेश्चन। ओके, विजयनगर एम्पायर को आप थोड़ा सा खुद जाके पढ़ लेना, और नहीं समझ में आए तो मेरे को कमेंट कर देना नीचे कमेंट बॉक्स में जाके, मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में विजयनगर एम्पायर पे एक पूरा वीडियो बना के और अच्छे से समझा दूंगा। परमानेंट सेटलमेंट की बात कर रहे हैं हम। परमानेंट सेटलमेंट, बहुत सारे लैंड रेवेन्यू के सोर्स थे उस टाइम, सोर्स ही लैंड रेवेन्यू का हुआ करता था, और कई कई सेटलमेंट्स हुए हैं जिनमें से एक था परमानेंट सेटलमेंट। और यूपीएससी में आते हैं क्वेश्चन इससे रिलेटेड, तो ये कहाँ पे हुआ था? सबसे पहले तो ये है कि भाई परमानेंट सेटलमेंट हुआ कहाँ था, आपको ये ध्यान में होना चाहिए, परमानेंट सेटलमेंट कहाँ हुआ था। फिर इसमें कौन इन्वॉल्व है, क्या इसकी कंडीशन रही है परमानेंट सेटलमेंट की, ये हमें पता होनी चाहिए। जमींदारी सेटलमेंट रहे हैं, फूड ग्रेन्स पे क्या टैक्स लगाया है ब्रिटिशर्स ने, और उस टाइम ब्रिटिशर्स का लैंड रेवेन्यू सिस्टम क्या था, महलवाड़ी सिस्टम है, इस तरीके के रैयतवाड़ी सिस्टम है, जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम थे ब्रिटिश इंडिया के वो आपको पढ़ने चाहिए। इनकी क्या मेरिट्स रही है, डीमेरिट्स रही है, ये आपको पढ़ने चाहिए, क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस दोनों में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, आपको चार ऑप्शन देते हैं फिर पूछा जाता है। अभी अगर हम परमानेंट सेटलमेंट की बात कर रहे हैं तो इसका बैकग्राउंड क्या है, बिफोर द ब्रिटिश एडवेंट इन बंगाल देयर वर ए क्लास ऑफ जमींदार्स इन बंगाल बिहार एंड ओडिशा वो कलेक्टेड रेवेन्यू फ्रॉम लैंड ऑन बिहाफ ऑफ द मुगल एम्परर ऑन हिज रिप्रेजेंटेटिव द दीवान, जो मुगल एम्परर था उसके बेस पे दीवान कलेक्ट करते थे, ऐसा था। आफ्टर द बैटल ऑफ बक्सर इन 1764 द ईस्ट इंडिया कंपनी वॉज ग्रांटेड द दीवानी ऑफ बंगाल, बट देन द कंपनी फाउंड इटसेल्फ नॉट एबल टू कलेक्ट रिवेन्यू फ्रॉम द नंबर ऑफ फार्मर्स इन रूरल एरियाज, दे ऑल्सो डिड नॉट हैव ए गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ लोकल लॉज एंड कस्टम्स, द सेवरल बंगाल फैमाइन ऑफ सीवर बंगाल फैमाइन ऑफ 1770 अकर्ड पार्टली ड्यू टू दिस नेग्लेक्ट बाय द कंपनी, द वॉरेन हास्टिंग्स ट्राइड टू ब्रिंग इन सम रिफॉर्म्स लाइक द फाइव अर्ली इंस्पेक्शंस हियर द रेवेन्यू कलेक्शन वॉज अवार्डेड थ्रू एन ऑक्शन टू द पर्सन प्रोमाइजिंग द हाइएस्ट रेवेन्यू ड्यू टू द डेंजरस इम्प्लीकेशंस एंड इफेक्ट ऑफ सच ए सिस्टम हास्टिंग्स ऑल्सो एक्सपेरिमेंटेड विद एनुअल सेटलमेंट ऑफ लैंड दैट्स द परमानेंट सेटलमेंट। ओके, देन लॉर्ड कॉर्नवालिस अंडर डायरेक्शन फ्रॉम द ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर विलियम पिट प्रपोज द परमानेंट सेटलमेंट इन 1786, दिस कम इन टू इफेक्ट इन 1793 बाय द परमानेंट सेटलमेंट एक्ट ऑफ 1793। तो परमानेंट सेटलमेंट एक्ट की प्रपोज हुआ था 1786 में, एनफोर्स कम इन टू इफेक्ट इन 1793 एंड बाय द एक्ट ऑफ 1793। What was the features of this permanent settlement? Landlords or jamidars were recognized as the owner of the land. They were given hereditary rights of succession of the land under them. The jamidars could sell or transfer the land as they wished. The jamidars' proprietorship would stay as long as they paid the fixed revenue at the said date to the government. Agar wo nahi denge, then cease to exist. एंड द लैंड वुड बी ऑक्शन हो, अगर आपने नहीं दिया फिक्स्ड जो रेवेन्यू ईयरली है तो आपका लैंड वो ऑक्शन में डाल देंगे, सीज कर देंगे। द फिक्स अमाउंट वॉज 10th-11th पोर्शन ऑफ द रेवेन्यू फॉर द गवर्नमेंट एंड 1/10th वॉज फॉर जमींदार, दिस रेट टैक्स रेट वॉज वे हायर देन द प्रिवेलिंग रेट्स इन इंग्लैंड, जो अंग्रेज खुद वहाँ टैक्स लेते थे उससे बहुत ज़्यादा टैक्स यहाँ लेते थे गरीबों से, जमींदारों से, किसानों से, ठीक है। तो ये था परमानेंट सेटलमेंट।
अभी काफ़ी लंबा हो गया है लेंथ वीडियो की, तो आज के लिए इतना ही, और इसी का जो नेक्स्ट पार्ट है वो जल्दी ही आपको मिल जाएगा। ओके, जब तक आप ये टॉपिक्स पढ़ लीजिए, और भी कोई इनमें प्रॉब्लम हो या कोई जल्दी में या मेरे से नॉलेज में या बताने में कोई मिस्टेक हो तो आप उसको करेक्शन के लिए कमेंट में ज़रूर बताना, और प्लीज़ सब्सक्राइब इट, सब्सक्राइब द चैनल फॉर नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू सो मच, बेस्ट विशेज फॉर योर एग्जाम्स, गुड लक।